अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम बैक टू जेममेंटो 2.0 यूट्यूब चैनल। जैसे मैंने आपको वोलो को ऐप में एडिटिंग करनी सिखाई थी, कुरान मजीद की एडिटिंग की, तो उस एडिटिंग के अंदर कुछ दोस्तों के साथ ये इशू आ रहा है कि जब वो रिकॉर्डिंग कर लेते हैं और एडिटिंग भी कर लेते हैं, उसमें जो इफेक्ट्स लगा लिए उन्होंने, तो उसके बाद अब उन्हें ये इशू आ रहा है कि उनकी जो आवाज़ है उसके अंदर थोड़ी सी वाइब्रेशन पैदा हो जाती है। तो उस वाइब्रेशन को किस तरह ख़त्म करना है। और उसके अलावा वोलो को ऐप के अंदर नॉइस रिडक्शन का ऑप्शन मौजूद नहीं है, जिसकी वजह से जो हमारी फूंक होती है, जो मतलब कि पढ़ते पढ़ते हमारी सांस की आवाज़ आती है उसमें, तो वो काफ़ी ज़्यादा बुरी लगती है। तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं इन दो चीज़ों के बारे में बात करूँगा कि आप लोग किस तरह से इन्हें रिजॉल्व कर सकते हैं अपनी कुरान की एडिटिंग को परफेक्ट वे में बनाने के लिए। तो सबसे पहला जो इशू है, पहला इशू है जी वाइब्रेशन आती है आवाज़ के अंदर। तो उसका ये इशू इस वजह से आता है कि आप लोग ऊंचा ऊंचा पढ़ते हैं। वोलो को ऐप में जब भी आपने रिकॉर्डिंग करनी है तो आपने धीमी आवाज़ में पढ़ना है। जब आप ऊंची आवाज़ में पढ़ेंगे तो आपकी आवाज़ उसमें वाइब्रेट पैदा होगी। और दूसरे नंबर पर अगर आप उसमें जल्दी जल्दी पढ़ेंगे तो फिर भी उसमें वाइब्रेशन पैदा होगी। एक तो उसमें आहिस्ता आहिस्ता पढ़े और दूसरा धीमी आवाज़ में पढ़े, तो इंशाल्लाह ये इशू आपका रिजॉल्व हो जाएगा। दोबारा आपको वाइब्रेशन का मसला नहीं आएगा। आप अगर मेरी वही वीडियो उठा के देखो तो उसमें आप मुझे पढ़ते हुए देखें कि मैंने उसमें कितनी स्लो स्लो पढ़ा है और मैं कितनी हल्की आवाज़ में पढ़ रहा हूँ। बाद में आप लोग उससे दूसरे ऐप्स में जाके उसे मतलब कि आवाज़ ज़्यादा करके उससे फ़ायदा उठा सकते हैं। ये हो गया आपका पहला इशू। और दूसरा इशू है जो, उसको मैं आपको प्रैक्टिकल करके दिखाता हूँ कि जब आप लोग उसमें रिकॉर्डिंग करते हैं तो उसमें फोन की आवाज़ किस तरह से आती है और उसे आपने रिजॉल्व किस तरह करना है। तो मैं अपने मोबाइल की स्क्रीन पर रिकॉर्डिंग स्टार्ट कर लेता हूँ। तो अब इसमें मैं वोलो को ऐप में रिकॉर्डिंग करूँगा, तो फिर हम देखेंगे इसमें किस तरह से आवाज़ आती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिकी यौमिद्दीन। तो इस तरह से जब आप इसमें रिकॉर्डिंग करेंगे ना, तो उसमें आपकी जो फूंक की आवाज़ है वो हल्की हल्की रिकॉर्ड हो रही है, जो काफ़ी ज़्यादा बुरी लगती है। तो मैं आपको एक बार सुनाता हूँ, या तो मैं माइक पर सुना देता हूँ या फिर आपको मैं वैसे उसके अंदर कंप्यूटर में आपको दिखा दूंगा कि इसका रिजल्ट किस तरह है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम। ये देखिए, आपने अभी गौर किया होगा कि जो लास्ट में आती है फूंक, ये चीज़, ये फूंक की आवाज़ है ना, जो ये बहुत ज़्यादा इशू करती है इसमें, जिसे रिजॉल्व करने का हमारे पास इसमें कोई हल मौजूद नहीं है। तो इसमें आप दो चीज़ें इस्तेमाल कर सकती हैं। एक तो आप पॉप फिल्टर का इस्तेमाल कर सकती हैं अगर आपके पास हो, लेकिन जो मोबाइल से करें उनके पास पॉप फिल्टर होगा ही नहीं, तो फिर वो क्या करें। उसके लिए आप एक चीज़ और कर सकते हैं कि किसी और ऐप में नॉइस रिडक्शन करके इसमें ले इंपोर्ट कर लें। ठीक है, अगर वो नहीं करना तो फिर एक और हल है जो कि मैं आपको बताने वाला हूँ, उसे देखकर आपको हंसी भी आएगी। ये मेरे पास जो है ना, ये मेरे पास एक कपड़ा है जिससे मैं अपना कीबोर्ड वगैरह साफ़ करता हूँ। तो इसी का मैं इस्तेमाल करके आपको दिखाता हूँ कि इसमें फ़ोन की आवाज़ को आपने किस तरह से रिमूव करना है। तो मैं दोबारा से बैक जाता हूँ और यहाँ से मैं रिकॉर्डिंग स्टार्ट करता हूँ। आप लोगों ने क्या करना है, इस तरह से कपड़े को पकड़ना है। ठीक है जी, मैंने अभी मोबाइल को मैं इधर रखता हूँ और इस तरह से आपने कपड़े को पकड़ लेना है और अपनी जो छोटी उंगली है इसके अंदर आपने इसे फंसा लेना है। और अब क्या करना है, आपने इसे मोबाइल को इस तरह से इस जगह पर पकड़ लेना है। जब आप लोग इसे इस तरह पकड़ लेंगे, उसके बाद आप लोगों ने यहाँ पर राइट बटन पर क्लिक करके इसे स्टार्ट करना है और इस तरह से आपने मुंह के करीब कर लेना है। जब आपकी आवाज़ कपड़े में जाएगी तो इससे फिल्टर होकर आपकी आवाज़ आगे चले जाएगी और जो आपकी तिलावत है उसमें फूंक वगैरह की आवाज़ नहीं आएगी, वो सारी इसी कपड़े में रह जाएगी। तो अभी हम रिकॉर्ड करके देखते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेसिकली मैंने अपने पहले रूल जो मैंने आपको बताया उसी की मुखालिफत की है। इसमें जल्दी जल्दी पढ़ा है और ऊंची आवाज़ में पढ़ा है, इसलिए कि टाइम ज़्यादा ज़ाया ना हो। तो अभी चेक करते हैं कि फूंक की आवाज़ इसमें आती है या नहीं आती। इस तरह से आपने मुंह के करीब कर लेना है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ठीक है जी, देखिए इसमें आपके जो दोनों इशू है वो मैंने रिजॉल्व कर दिए। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को लाइक करना मत भूलिए। जज़ाकुमुल्लाहु खैर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।